नमस्कार दोस्तों, मैं आज बांक जलप्रपात ओड़गी जिला सूरजपुर का जो पर्यटन स्थल है वहाँ पहुँचा हूँ। और देखिए ये पानी का नज़ारा बहुत ही अच्छा, यहाँ कल कल करती जल की धारा प्रवाह हो रही है। और देखिए आप भी आ सकते हैं यहाँ पिकनिक मनाने के लिए। तो देखिए यहाँ का नज़ारा। धन्यवाद।